सो गाइस आप देख सकते हैं हम रेलवे लाइन में आ गए हैं। यहाँ से ट्रेन चलती है, आपको भी दिखा रहे हैं हम। इन तक जरूर देखिए। देखिए ये रेलवे लाइन है और इधर ये भैया जा रहे हैं, अपने ही भैया हैं। ये खंबे हैं जो इसमें से करंट वगैरह बहुत आता है। और देखिए एक चिड़िया की यहाँ पर मृत्यु हो गई है, इसकी श्रद्धांजलि देना है। श्रद्धांजलि बेचारी इस खंबे की वजह से, इसके यहाँ करंट की वजह से यहाँ से गिर गई है, तो बैठ गई थी तो मर गई है बेचारी। श्रद्धांजलि देना है इसे। आप गाइस में ज़रूर बताएं इसको क्या करना चाहिए, कमेंट में ज़रूर बताना। गाइस देख सकते हैं, वहाँ से देख सकते हैं इसको पूरी तरह से करंट लग गया है। ये देखिए पूरा सूख गई है, इसकी चोंच वगैरह देखिए। अरे बहुत तगड़ा मर गया। कौ दिन से पूरी करंट लग गया इसे। कौ दिन से मर इसको श्रद्धांजलि देने जा रहे हैं गाइस। आप बताइएगा हमको सही किए गलत, कमेंट करके बताएं। कमेंट करके ज़रूर बताना।